हे गाइज, वेलकम बैक टू मेरा वीडियोस। तो गाइज हमने जैसा कि पिछले वीडियो में काफ़ी सारे मस्त इंटरेस्टिंग प्लान वगैरह बनाने के लिए बताया था, लेकिन गाइज आप लोग को याद है कि जब हम लोग छोटा रहते थे तभी हम लोग इस तरीके से 5 रुपये मिलता था, एक डेना टाइप का था, पंख टाइप का, उसको हम लोग इस तरीके से करते थे तो काफ़ी मस्त ऊपर जाता था भाई। वो चीज़ उड़ाने में जो मज़ा आता था ना, वो हम लोग को खुद पता है, काहे कि हम लोग बचपन जी रखे हैं। उसी चीज़ को हम लोग घर पे बहुत ही चुटकी में, केवल 1 मिनट में, आधा सेकंड में आप लोग बना सकते हो यार। और इतना मस्त है, क्या है बताया। वो तो मेरा भी जेब में आप लोग दिखाता हूँ मैं, ये रहा भाई। ये पेपर का है, लेकिन इतना मस्त उड़ता है, क्या है बता। आप लोग एक बार ट्राई करना, इतना मस्त है, सच बता रहे हैं। तो इसको उड़ाने में काफ़ी ज़्यादा मज़ा आता है। ये पेपर का है और सिंपल से हम लोग किसी भी ऊंचे जगह से अगर हम लोग यहाँ से इसको फ्लाई करेंगे तो भाई इतना मस्त है, घूमते घूमते उतरता है। बस हम लोग इसको इस तरीके से नहीं कर सकते भाई, पेपर फट जाएगा इसी कारण से। लेकिन हम लोग इसका पेपर प्लेन बना के बहुत मस्त उड़ा सकते भाई। जिस तरीके से थंबनेल में दिखाया गया वैसे आप लोग ट्राई मत करना कूदने का, नहीं तो भाई आप लोग समझना। तो बस इसको सिंपल से हम लोग यहाँ से इस तरीके से छोड़ेंगे तो ये घूमते हुए काफ़ी मस्त ये गिरने वाला है। तो चलो सबसे पहले आप लोग दिखाता हूँ, लेकिन चैनल पर रहेंगे तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना और घंटे बटन दबा लेना। चलो फटाफट से हम लोग वीडियो को स्टार्ट करते हैं।